हेलो एवरीवन, आज मैं बात करूंगा सिविक एक्स टर्बो के नॉकिंग इशू के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं आजकल काफ़ी ज़्यादा टर्बो गाड़ियाँ आ रही हैं। जैसे क्रॉसओवर सेगमेंट की अगर आप बात करें तो उसके अंदर 1.5 टर्बो इंजन दिया जा रहा है। सो पाकिस्तान में फ्यूल का काफ़ी ज़्यादा इशू है और रिसेंटली मुझे एक इशू फेस हुआ। तो मैंने सोचा कि मैं एक वीडियो बना लूँ ताकि गाइडेंस रहे और अगर किसी को प्रॉब्लम फेस आता है तो उसको पता हो क्या क्या करना है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। मैं ऑनलाइन काफ़ी सर्च कर रहा था तो मुझे कोई इसके बारे में कोई ना वीडियो मिली और ना ही प्रॉपर गाइड मिली, तो इसलिए मैंने सोचा कि एक वीडियो बना लेनी चाहिए ताकि अगर किसी को फ्यूचर में प्रॉब्लम आता तो वो इस वीडियो का एज अ गाइडेंस लेकर अपने मसले को हल कर सके। तो हुआ ये कि मैं शेल का वी पावर यूज़ कर रहा था जो हाई ऑक्टेन आता है, F10 जो शेल है वहाँ से। सो मैंने वहाँ से एक टैंक फुल करवाया और जब वो टैंक हाफ हुआ तो मैं जब गाड़ी एक्सेलरेट करता था 30 से 60 के बीच में, लाइक हार्ड एक्सेलरेशन नहीं, स्लाइड एक्सेलरेशन के ऊपर मुझे क्लिक्स की आवाज़ आती थी राइट साइड ऑफ द इंजन पे की तरफ से। तो मैंने काफ़ी इसको सर्च किया क्या रही है किस चीज़ की नॉइज़ है, गाड़ी को भी चेक किया। मुझे लगा जो इंजन पैड्स उसकी नॉइज़ हो सकती है, लेकिन वो भी बिल्कुल सही थी। फिर यहाँ पे एक सोलेनॉइड होता है टर्बो का, तो मुझे लगा कि उसका इशू हो सकता है, लेकिन उसमें भी बज़ाहिर कोई इशू नज़र नहीं आ रहा था क्योंकि गाड़ी बूस्ट सही ले रही थी और पावर भी नहीं ड्रॉप कर रही थी। तो मैंने फोरम से पूछा, फेसबुक कम्युनिटी से पूछा, तो जो मोस्टली लोगों ने हेल्प की और इंडिकेट किया कि फ्यूल का इशू है। तो अभी मैं ये कर रहा हूँ कि अगर आप देख सकें तो मेरी गाड़ी बिल्कुल एम्प्टी के ऊपर है, तो मैंने पूरा टैंक यूज़ कर लिया जिसमें मैंने गाड़ी को लॉन्ग ड्राइव किया है मोस्टली ताकि मैं ये टैंक को ख़त्म कर सकूँ। मेरे मुताबिक प्रॉबेबली जो हाई ऑक्टेन मैंने डाला है उसकी या तो ऑक्टेन नंबर लो होगा या उसमें कुछ ऐसे एडिटिव्स होंगे जो कि शायद गाड़ी को सूट नहीं किए। तो गाड़ी की डिटेल्स में दे दूँ, ये 2017 की सिविक एक्स टर्बो है और ऑलमोस्ट अगर मैं आपको ये बताऊँ तो ये तकरीबन 67,000 चल चुकी हुई है और तकरीबन ये एवरेज मुझे दे रही है 15.7 की। सो हाई एवरेज का जो बेसिक रीज़न है वो यही है कि मैं एक तो हाई ऑक्टेन यूज़ कर रहा था और दूसरा मैं मोटरवे पे ड्राइव कर रहा था। सो मैं नॉर्मली ट्रैवल करता हूँ एबटाबाद इस्लामाबाद के दरमियान, तो दैट्स वाई इसकी थोड़ी एवरेज यहाँ पे हाई नज़र आ रही है, लेकिन ये आती 14-15 के बीच में लॉन्ग पे और सिटी के अंदर 12-13 के बीच में मुझे मिलती है। और इसमें ड्रैग्स भी इन्वॉल्व होते हैं, समटाइम्स इसमें गाड़ी रेव भी करता हूँ, लेकिन मोस्टली ये है कि आई ड्राइव स्लो इन द सेंस 50-60 जो प्रॉपर नॉर्मल लिमिट्स हैं। आज मैं वैसे ऑफ कोर्स थोड़ा स्लो ड्राइव करूँ, उसका रीज़न ये है कि मैं क्योंकि वीडियो बना रहा हूँ तो इसलिए स्लो चला रहा हूँ। अच्छा, ये जब इशू आया तो मैंने फ़ौरन से जाके गाड़ी का ऑयल भी चेंज करवा दिया क्योंकि मैं ऑनलाइन पढ़ भी रहा था कि ऑयल डाइल्यूशन के भी प्रॉब्लम्स होते हैं इस तरह के इंजन्स के अंदर। स्पेसिफिकली होंडा का जो ये 1.5 एयरस्ट्रीम्स का जो इंजन है स्पेसिफिकली इसके अंदर, क्योंकि होंडा CR-V के अंदर आता है इन US एंड कनाडा, तो वहाँ पे ऑयल डाइल्यूशन के प्रॉब्लम्स होते हैं। लेकिन वो जो मैंने ऑनलाइन पढ़ा है वो यही है कि ड्यू टू कोल्ड वेदर एंड शॉर्ट रन्स तो गाड़ी प्रॉपर्ली हीट नहीं होती, जिसकी वजह से फॉर सम रीज़न इनसाइड द इंजन आपके जो फ्यूल है और आपका जो ऑयल है वो मिक्स हो जाता है। सो क्योंकि गाड़ी प्रॉपर्ली गर्म नहीं होती और शॉर्ट रन्स होते हैं, कोल्ड टेम्परेचर होता है, तो वो फ्यूल बर्न नहीं होता, तो दैट्स वाई वो ऑयल के अंदर मिक्स हो जाता है। उसका मसला ये होता है कि क्योंकि ऑफ कोर्स लाइक ऑयल की एक अपनी विस्कोसिटी होती है, उसमें लुब्रिकेशन प्रोवाइड करनी होती है। अगर उसमें कोई चीज़ मिक्स हो जाए तो वो लुब्रिकेशन नहीं प्रोवाइड कर सकेगा, जिसकी वजह से जो इंजन है उसको डैमेज हो सकता है। तो खैर मैंने फिर भी लाइक ऑफ कोर्स इस्लामाबाद के अंदर ना ही वेदर कोल्ड है और ना ही मेरी रन्स शॉर्ट है,
मैं लॉन्ग ड्राइव ही करता हूँ, ऑलमोस्ट 25 किलोमीटर्स इन अ डे। लेकिन फिर भी मैंने ऑयल चेंज करवा दिया, टाइम भी था, तो आई थॉट क्या ये प्रॉब्लम अगर उससे रिलेटेड हो तो सॉल्व हो जाए, लेकिन नहीं हुआ। तो अभी मैं इसका टैंक बिल्कुल एम्प्टी कर रहा हूँ। जो मैंने ऑनलाइन लोगों से पूछा और जो मुझे रिप्लाईज मिले उसके अंदर 2 प्रोडक्ट्स रिकमेंड हुए हैं, एक STP का ऑक्टेन बूस्टर और दूसरा लिक्विड मॉली का इंजेक्टर क्लीनर। तो मैं दोनों प्रोडक्ट्स यूज़ करूँगा, इनका भी रिव्यू दूंगा। सो प्रोबेबली हाफ टैंक मैं फिल करवाऊँगा अटक F11 से हाई ऑक्टेन का, और उसके अंदर मैं डालूँगा ऑक्टेन बूस्टर, और फिर मैं गाड़ी को रेफ करके देखूँगा, एंड देन मैं इंजेक्टर क्लीनर भी हाफ टैंक के अंदर डाल के यूज़ करूँगा एज़ पर देयर स्पेसिफिकेशंस के वो कितना चलते हैं। तो फिर मैं उसका भी रिव्यू बनाऊँगा कि मेरी गाड़ी के ऊपर क्या इफ़ेक्ट आया। सो टर्बो गाड़ियों के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है, ऑल्दो कि कंपनीज क्लेम करती हैं कि आप इसमें नॉर्मल फ्यूल भी यूज़ करें, लेकिन इशू ये आता है कि फ्यूल क्वालिटी के अंदर काफ़ी फ्लक्चुएशंस हैं। सो अगर आप सेम पंप भी यूज़ कर रहे हो तो उनके जो भी सप्लाई चेन के इश्यूज़ हैं या स्टोरेज के इश्यूज़ हैं उसकी वजह से फ्यूल के अंदर प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। अच्छा जी, सो अब हम लोग आ गए हैं अटक F11, और अब हम यहाँ से डलवाएंगे हाई ऑक्टेन। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी गाड़ी 0 किलोमीटर्स की रेंज बता रही है, और इस टाइम के ऊपर अगर देखा जाए तो एक्सट्रॉन है 243 पर लीटर और सुप्रीम है 234.2 रुपीज़ पर लीटर। सो बेसिकली हम लोग ये करेंगे कि हम लोग हाफ एंड हाफ का मिक्सचर करेंगे। सो 40 लीटर का टैंक है, मैं 20 लीटर्स नॉर्मल डलवाऊँगा, 20 लीटर्स हाई ऑक्टेन डलवाऊँगा, और प्लस मैं स्टाफ से भी पूछूंगा कि रॉन नंबर क्या है हाई ऑक्टेन का और नॉर्मल का। सो उस पर भी आपको गाइड करूँगा। मुझे बताइए एक्सट्रॉन का ऑक्टेन नंबर क्या होता है? 95 है। पहले 97 हुआ करता था। जी हाई ऑक्टेन 97 था, ये एक्सट्रॉन है, ये 95। तो हाई ऑक्टेन मिल जाते नहीं मिलता अभी? नहीं, असल में वो ज़्यादा डिफरेंस था रेट में। अच्छा, उस टाइम ये दूसरा था 217 था और वो 294 या 84 था, इस तरह से बहुत ज़्यादा डिफरेंस था। ठीक है, मुझे बताइए जो टर्बो गाड़ी है तो उनमें आप हाई ऑक्टेन ही डालते हैं, जैसे MG हो गई या प्रोटॉन? एक्सट्रॉन ही डलवा रहे हैं अभी भाई, एक्सट्रॉन ही डलवा रहे हैं। 97 अभी किसी जगह है नहीं। ओके, और साथ वो नॉर्मल मिक्स भी करवाते हैं? मिक्स करवाते हैं। ठीक, नॉर्मल ड्राइव है, सेटिंग में हम गाड़ी को रेफ करता हूँ। सो कुछ लग तो रहा है कि इस पर मुझे नॉकिंग की आवाज़ नहीं आई। गाड़ी में पावर भी काफ़ी अच्छी थी, सो आई फेल्ट अच्छी पावर। और वैसे नॉर्मली ये होता है कि राइट साइड के ऊपर से मुझे नॉकिंग की आवाज़ आ जाती होती है। अच्छा, एक चीज़ और मैं ये दिखाना चाह रहा था अपने व्यूअर्स को। सो बेसिकली टर्बो जो है सिविक, उसकी जो इंजन की नॉइज़ है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा लोगों के कंसर्न्स होते हैं कि नॉर्मल गाड़ी की नॉइज़ कैसा होता है इंजन का। तो वो भी मैं दिखाना चाहूँगा, क्योंकि इसके बारे में भी मैंने काफ़ी सर्च किया है, तो अपेरेंटली कुछ बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो अभी मैंने बोनट खोला है और अभी मैं दिखाऊंगा सिविक की इंजन नॉइज़ कैसी होती है। अभी मेरी गाड़ी का फैन चल रहा है, लेकिन अगर आप देखें क्लोजली और सुने तो ये अपेरेंटली इंजन की स्नो की साउंड होती है। तो ये आपको इंजन की जो राइट साइड है, और अगर अंदर से देखें तो लेफ़्ट साइड है, इसके अंदर आपको कांस्टेंट टिक टिक की आवाज़ आएगी। तो अपेरेंटली इस टिक टिक की आवाज़ का जो बेसिक वजह है वो ये है क्योंकि इसके अंदर प्रेशराइज्ड फ्यूल इंजेक्शन होती है, सो ये उसकी आवाज़ होती है।